अरे पापा पापा पहले ये बताइए, आप विराट कोहली सर के टैंक में पानी क्यों डाल रहे हो? विराट कोहली सर आज आपको नौकरी से निकाल देंगे। अरे नहीं मेरी बेटी, दरअसल बात कुछ ऐसा है कि विराट कोहली सर ने मुझसे कहा कि मुझे एक मछली घर चाहिए, फिर उसके बदले में मेरे को 5 लाख रुपए देंगे, जिससे तुम्हारे स्कूल का फीस भी जमा कर देंगे और एक साथ में एक घर भी खरीद लेंगे, जिससे हम दोनों का जिंदगी आराम से गुजर जाए। लेकिन पापा आप इतना मेहनत करते हैं, फिर भी कोई लाइक सब्सक्राइब क्यों नहीं करता? अरे नहीं मेरी बेटी, ये लोग बहुत अच्छे हैं। इस बार ये लोग वीडियो को लाइक भी करेंगे और चैनल को सब्सक्राइब भी करेंगे, और देखना कमेंट बॉक्स में अपना प्यार सा नाम भी कमेंट करेंगे।